राजस्थान हाई कोर्ट एलडीसी एग्ज़ाम की ऑफिशियल आंसर की कल जारी कर दी गई है और मैं आपको बताना चाहता हूँ कि ऐसा राजस्थान के जितने भी एग्ज़ाम हुए हैं अब तक कॉम्पिटिशन एग्ज़ाम हुए हैं, जितनी भी प्रतियोगी परीक्षाएँ हुई है, ऐसा मतलब बहुत रेयर हुआ है कि एग्ज़ाम हुआ है और उसके 24 घंटे के बाद ही आंसर की जारी कर दी गई है। तो ये आंसर की का जारी करना हमें एक ये भी संकेत दे रहा है कि रिज़ल्ट बहुत जल्द आने वाला है। ये बात तय है कि 24 घंटे के भीतर ही आंसर की जारी कर दी गई हो, ठीक है? तो रिज़ल्ट बहुत जल्द आने वाला है। अगला सवाल आपका यही होगा कि हम कब तक एक्सपेक्टेड कर सकते हैं मान सकते हैं कि रिज़ल्ट इसका कब तक जारी हो जाएगा? तो मैं आपको क्लियर करना चाहूँगा मित्रों कि 1 महीने के अंदर-अंदर आप मान के चलिए इसका रिज़ल्ट आ जाएगा। अब देखिए आज की डेट क्या हो गई है? 21 मार्च है, यानी कि 20 मार्च को इसकी ऑफ़िशियल आंसर की इन्होंने जारी कर दी थी। तो अब आप देख लीजिए 20 अप्रैल तक आपको रिज़ल्ट जारी कर दिया जाएगा। फिर अगला सवाल आपका यही होगा कि टाइपिंग टेस्ट कब होगा? फिर एफिशिएंसी टेस्ट कब होगा? जिस दिन आपका रिज़ल्ट आ जाएगा, उसके बाद आप 40 दिन 45 दिन काउंट कर लीजिए। 45 दिन के बाद 40 दिन के बाद आपकी टाइपिंग टेस्ट की डेट डिक्लेयर कर दी जाएगी। क्योंकि हाई कोर्ट भी अब जल्दी चाहता है कि सब कुछ जल्दी हो जाए, क्योंकि ये वैकेंसी काफ़ी समय से पेंडिंग चल रही है और एलडीसी की रिक्वायरमेंट बहुत ज़्यादा है। तो उसका सबसे बड़ा उदाहरण यही है कि 24 घंटे के बाद ही आंसर की जारी कर देना। तो जो भी हाई कोर्ट की तैयारी कर रहे हैं, जिनके नंबर अच्छे आ रहे हैं और आप ये भी मान के चलिए कि जितनी कट ऑफ जाएगी और कट ऑफ से जिनके नंबर ज़्यादा रहेंगे, 10, 15, 20 नंबर ज़्यादा रहेंगे, तो उनको निश्चित रूप से इसका बेनिफिट मिलेगा दोस्तों। तो रिज़ल्ट 1 महीने के अंदर यानी कि 20 अप्रैल से पहले आ जाएगा, आप मान के चलिएगा और रिज़ल्ट आते ही उसके 40 से 45 दिन के बाद आपका टाइपिंग और एफिशिएंसी टेस्ट हो जाएगा दोस्तों। ठीक है, तो यही एक अपडेट आप तक पहुँचाना था और आप में से कितने स्टूडेंट मेरी इस बात से सहमत हैं या नहीं हैं, वो भी आप मुझे कमेंट करके बताइए। मैं गलत हूँ तो आपके अनुसार डेट क्या होनी चाहिए? सभी आपके सभी सुझाव चैट बॉक्स के माध्यम से आमंत्रित हैं। धन्यवाद।